नमस्कार दोस्तों, चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। पेज हम खोल लिए हैं। अब साइड का पेज हम अब खोल कर आपको मिक्सर को एक साइड का खुल चुका हुआ है, दूसरे साइड का बाकी है। अभी दूसरे साइड के खोल रहे हैं हम अभी पेज। देखिए दूसरे साइड के खुल गया। ऊपर का हम पेज खोल रहे हैं। देखिए पूरा खुल चुका है। मिक्सर को अब हम उल्टा साइड पलट देते हैं। देखिए स्लाइडर वॉल्यूम चेंज करना है हमको। इसमें सबसे ऊपर वाला पिन लाइन इन का है, से नीचे वाला पिन लाइन आउट का है, और दो नंबर जो पिन है दोनों कॉमन है दोस्तों। देखिए चलिए अब हम पेज को खोल लेते हैं वॉल्यूम चेंज करने के लिए। इसमें थोड़ा धूल वूल मिट्टी लग जाता है, इसीलिए सब खराब हो जाता है, नहीं तो नहीं खराब होता। थोड़ा इसको हम साफ कर लेंगे और हम इसको डाल देते हैं उसमें। देख लीजिए कनेक्शन पहले पूरा सही तरीके से देख लीजिए। अब हम वॉल्यूम चेंज करेंगे। पहले पूरा पेज खोल लेते हैं, सारे पेज। चलिए सब पेज खुल चुका हुआ है। सारा पेज हमारा खुल चुका है। थोड़ा हम साफ कर लेते हैं क्योंकि डस्ट जो धूल मिट्टी जो है इसमें घुस जाता है। ब्रश से एक बार लेके हम साफ कर देते हैं इसको। फिर एक बार हम इसको पलटते हैं। अब पलट दिए, उसके बाद में हम सारा इसका वॉल्यूम चेंज करेंगे। पोटेंशियोमीटर को, स्लाइडर पोटेंशियोमीटर है नाम इसका। ये 8 चैनल का मिक्सर है दोस्तों। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 लगातार हम इसका टाँका जो लगा हुआ है उसको हम खोल लेते हैं। खुल चुका है, लेकिन बाहर निकल गया। एक एक करके हम सारा इसका वायर निकाल देंगे बाहर। आप चाहे एक एक करके वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं, नहीं तो एक बार ही आप सारा टाँका छुड़ा दें, उसके बाद में वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं। हम तो दिखाने के लिए आपको एक एक करके, मतलब जो कि है दिखाने के लिए, मतलब जो है आपको हम वॉल्यूम एक एक करके चेंज कर रहे हैं, नहीं तो हम सारा एक ही वाली टाँका निकाल कर लगा कर हम आपको दिखा सकते थे, लेकिन हमको आपको बताना है, इसीलिए हम एक एक करके
वॉल्यूम उसका टाँका छुड़ाते हैं, लगाते हैं। देखिए एक टाँका लग गया, ये दूसरा टाँका लग गया, अरे तीसरा टाँका लग गया। एक चैनल हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो स्टैंडर कंपनी का है, स्ट्रेंजर कंपनी का है ये मिक्सर, 8 चैनल का है। देखिए तीसरा नंबर लग गया टाँका, 1 नंबर पिन पर। ये हमारा कॉमन है, कॉमन है ये। 1, 2 और 2 दोनों कॉमन है, और 1 नंबर और 2 नंबर और 2 नंबर, 2 नंबर 2 नंबर कॉमन है, और एक लाइन आउटपुट है और एक लाइन इनपुट है। देखिए बहुत सा सिंपल तरीका कनेक्शन है दोस्तों इसका। आप एक बार खोलिएगा तो सब पता लग जाएगा। अब इसको हम हटा देते हैं। बहुत ही आसानी से मात्र 15 से 20 रुपये में एक पोटेंशियोमीटर मिलता है, स्लाइडर पोटेंशियोमीटर। आराम से अपना मिक्सर को बाज़ार में 1000-1500 देने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। ये सारे एक एक करके हम निकाल दे रहे हैं बाहर। आपको 2-3 पीस निकाल कर आपको आराम से हमने दिखाया था, इसलिए कि आपको भी पता चले। देखिए सबको हटा दिया है, पुराने वाले को निकाल देते हैं, नए वाले को लगाएंगे। देखिए इसका भी टाँका छूट चुका है, लास्ट बचा हुआ है कॉमन वाला, निकाल दिए हमने। नया वाला हम लगा देते हैं इसमें। वॉल्यूम पोटेंशियोमीटर का B10 नंबर आता है, B10। फिर से सुन लीजिए दोस्तों, B10 नंबर से मिलता है ये मार्केट में। 15 से 20 रुपये का आपको मिलेगा ये। 15 और एक 35 रुपये का मिलता है, एक 15 रुपये का मिलता है। आपको जो अच्छा लगे वो लगा सकते हैं। देखिए हमारा कॉमन तार लग चुका, कॉमन है ये हमारा कॉमन है। ये लाइन आउटपुट वाला है और ये लाइन इनपुट वाला है। थोड़ा सा तार छोटा है इसमें, इसीलिए हम उसको पकड़ के टाँका लगा देते हैं, आसान है हमारा। देखिए लग गया ये भी। 5वां नंबर वॉल्यूम हमारा लग चुका है। देखिए लग गया। देखिए ये भी लग चुका है। बचा 6ठा नंबर।
6 नंबर पे अब हम तार को लगाएंगे, सोल्डरिंग कर देंगे सीधा। देखिए ये भी लग चुका है। देखिए ये भी लग गया। 6 नंबर हमारा लग चुका है। 7वां नंबर अभी बचा हुआ है, कॉमन लग गया। लाइन आउटपुट को लगा रहे हैं अभी। ये है हमारा लाइन आउटपुट है, ये भी लग चुका है। और ये लाइन इनपुट है, ये हमारा लाइन इनपुट वाला वायर है। इसमें भी हमने टाका लगा दिया। टाका लग गया। 7वां नंबर, 8वां नंबर अब बचा हुआ है। कॉमन में वायर जोड़ दिए, लाइन आउटपुट में जोड़ दिए हैं। ये हमारा लाइन इन में जोड़ चुके हैं, लाइन इन है। चलिए अब हम इसका पेच लगाकर इसको हम अब टाइट कर देते हैं। टाइट करने से सही रहेगा ये, वरना गिर जाएगा नीचे तरफ में। पेच इसका लगाकर हम अब टाइट कर देते हैं। इसमें छोटे छोटे पेच नट बोल्ट इसका आता है, पेच स्टार पेच आता है। उसको आराम से सुराग बाई सुराग मिलाकर हम इसको टाइट कर देंगे। देखिए एक पेच हमने टाइट कर चुका है, एक पेच हमारा टाइट हो गया। दूसरा पेच हमने अब टाइट करना है। देखिए दूसरा पेच भी टाइट हो गया। दूसरे नंबर पोटेंशियोमीटर में हम पेच टाइट कर लेंगे। अब इसमें भी एक पेच टाइट हो चुका है। थोड़ा बड़ा पेचकस लेकर हम इसको टाइट कर देते हैं। छोटा वाला से सही टाइट नहीं हो पा रहा था, बड़ा वाला पेचकस से हम थोड़ा इसको टाइट कर देते हैं। देखिए एक टाइट हो गया बहुत अच्छी तरीके से। हमारा सारा टाइट हो चुका है दोस्तों। अब देखिए इसका सेंटर अभी मिला नहीं है। देखिए सारा पेच हमारा टाइट हो गया। 1 2 3 4 5 6 7 8 चैनल का हमारा पोटेंशियोमीटर है। ये साइड का पट्टी भी हमने लगा चुके हैं इसमें। देखिए सारा एकदम कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। ये हमारा पुराना वाला है। सॉरी दोस्तों, आपको नया वाला हमने दिखाया नहीं, लेकिन मुझे दिखाना चाहिए था, पर मैं जल्दी में लगा दिया था उसको। पुराना वाला आपको मैं दिखा दिया। देखिए अब आराम से हमारा एकदम प्यार से आराम से काम करता है। देखिए नया वाला आराम से काम कर रहा है। देखिए एक ये गिर चुका है, ये मार्केट में जाके हम इसको लाके खरीद के लगा देंगे।
पर अभी है नहीं हमारे पास में। ये राइट लेफ्ट का इंडिकेटर है, सिग्नल दिखाएगा कि हमारा एम्पलीफायर कितने रेंज पे बज रहा है। देखिए बिल्कुल अब कंप्लीट है ये। दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद।